मैं आज बहुत डेंजरस चलाऊंगा ना भाई, आप लोगों का अच्छा लगेगा सच में भाई। ओ भाई आग निकाल दूँ इधर इधर से, सच में कुछ नहीं है ना, एक मिस फायर करता हूँ भाई। भाई इधर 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 तो भाई नहीं है भाई, इधर तो नहीं है भाई, इधर तो नहीं है भाई, मार देगा अभी बहुत। इसका साइड साइड चलाऊंगा भाई सच में भाई। ये ना ये मेरा ड्रीम्स है भाई, ऐसा है। इसको भाई बवाल मॉडिफाई करने की मन कर रहा है, लेकिन क्या करें, नेपाल का वो है ना, वो पुलिस लोग नहीं देता है। हेलो, सो मैं न्यू डे न्यू ब्लॉग। आई होप आप लोग अच्छा होगा, मैं भी अच्छा हूँ। लेकिन घूमने के लिए जा रहा हूँ मैं, इधर बैठा हूँ ना, दार्जिलिंग में बैठे, उधर मैं नहीं गया, मैं आज जा रहा हूँ उधर। चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के। लेकिन अभी तक मैं उधर नहीं गया, मुझे रास्ता भी नहीं मालूम है ना, इसलिए मैं आज घूमने के लिए जा रहा हूँ। आप लोगों को कैसा लगता है? मेरा हिंदी बहुत अच्छा नहीं है ना, क्या बोला तूने? इसलिए थोड़ा मैनेज करके आप लोगों का सुनना पड़ेगा। लेकिन कोई बात नहीं है। कल है ना, कल बहुत शिवरात्रि नेपाल का ऐसा साल है ना, बहुत अच्छा साल होगा महादेव का। लेकिन कोई बुरे प्लीज़ कमेंट मत करना। मैं आज हिंदी बोलने जा रहा हूँ। मैं आज जाऊँगा और घूमूँगा, आप लोगों का दिखाऊँगा। इतना डेंजरस रास्ते में मैं जाऊँगा। आप लोगों का अच्छा लगता है वीडियो है ना, इसलिए मैं जा रहा हूँ आज भी। बहुत अच्छी जगह पे मैं अभी तक नहीं गया उस पे। थोड़ा अटक रहा है मेरा हिंदी, लेकिन क्या है, ऐसा है, मैनेज करके सुनना पड़ेगा आप लोगों का। सो इतना ही, अभी रास्ते में मिलता है। आप लोगों का मैं ना, आप लोगों का मैं क्या दिखाऊंगा। इधर देखो भाई, इधर देखो बाइक का एक्सेस है ना, नेपाल में ये डालने के लिए नहीं देता है ना ट्रैफिक लोग, लेकिन है ना हम डालता है। आप इसका आवाज़ सुन सकता है थोड़ा सा। आप लोग ना सुन सकता है आवाज़ इसका, देखो भाई लोग। लेकिन इधर है ना, इधर ज़्यादा अलाउड नहीं करने गया है, मेरा एरिया है ना, इसलिए इधर ज़्यादा अलाउड नहीं करने गया है। मुझे जाके ऊपर जाके करूँगा, आप लोग सुन सकता है ना, इसलिए। लेकिन है ना भाई, सुबह तो बहुत ठंडी हो रहा है भाई, मेरा चेस्ट पर बहुत उधर से भाई हवा रहा है, इसलिए भाई मुझे बहुत ठंडी हो रही है। लेकिन इधर भाई रास्ते क्या है यार, बहुत गंदी है यार। तो भाई इधर बस आ गए ना। भाई मैं अभी जा रहा हूँ घूमने के लिए। मैं निकल चुका हूँ, मैंने अभी तक सुबह कुछ नहीं खाया है ना, इसलिए यार। फिर आप लोगों का पता होगा, मैं बहुत अच्छे जगह पे जाता हूँ ना, इसलिए उधर से कोई आएगा तो मारूंगा मुझे। मैं ऐसे जाऊँगा, ऐसे घूमकर फिर इधर से ऊपर जाऊँगा, फिर है ना ऐसे जगह पे जाऊँगा। मेरा फ्यूल तो ख़त्म होने नहीं होगा। मेरा फ्यूल ख़त्म हो गया ना साला, इतना दुख पाता है ना, इसलिए पब्लिक लोग देख रहा है ना, मेरा बाइक का रिएक्शन देखो भाई, उधर से देख रहा है। पब्लिक लोग ऐसे देखता है ना, इसलिए, क्योंकि बहुत लाउड है आवाज़। और मैं ऐसे जगह पे जाऊँगा आज है ना, आप लोगों का बहुत मज़ा आता है देखने के लिए भी। बहुत बाइक है ना, बहुत नाच रहा है, पीछे का टायर फुदुक फेंक रहा है ना, इसलिए। ओ भाई इतना डेंजरस है ना जगह इधर, सच में भाई बहुत मज़ा आ रहा है भाई। ओ भाई क्या है ये, ऐसे भाई इतना सा भाई, मैंने तो भाई सोचा था इधर, ऐसा में भाई सोऊंगा भाई मैं आज तो।
इधर इधर कुत्ते तो नहीं आना पड़ेगा, कुत्ते आ गए तो बहुत डर लगता है मुझे। मेरा मेरा हिंदी तो बहुत अच्छा नहीं है, आप लोगों को पता होगा। मैं आज हिंदी से ब्लॉग कर रहा हूँ क्योंकि मैं पहले तो नेपाली से करता था ना, आज मैं हिंदी से कर रहा हूँ। आप लोगों को अच्छा लगता है मुझे मालूम है। टायर कंपनी का है लेकिन यार सच में यार बहुत बहुत स्लिप कर रहा है यार, सच में यार। दोनों यहाँ आपका टायर है ना बहुत स्लिप कर रहा है। जगह भाई देखो, जगह भाई इधर देखो भाई, रास्ते रास्ते। ओ भाई बाइक गया साला। मैं इधर जाता हूँ तो मैम लोग कैसे देख रहा है पीछे घूर घूर के। हाँ वो बोल रहा है, बिग फैन बोल रहा है, थैंक यू तो नहीं बोला मैंने ना। मुझे मुझे अकेला राइड करने के लिए बहुत मज़ा आता है, इसलिए है ना। मुझे अकेले में घूमने के लिए बहुत मज़ा आता है। मैं आ जाऊँगा, मैं अभी तक गया नहीं उस रास्ते है ना, इधर धादिंग पर बैठकर बहुत साल हो गए, मैं अभी तक उधर नहीं गया। उस गांव का नाम भी मुझे नहीं मालूम है ना, क्योंकि इधर का होकर सब घूमना पड़ेगा यार मुझे यार। उधर जाऊँगा बोलकर, लेकिन फ्री टाइम आज मिला है ना, इसलिए मैं आज आ गया और जाऊंगा। और उस जगह पर बहुत मज़ा आता है ना भाई ऑफ रोड चलाने के लिए। ऑफ रोड चलाने के लिए छुट्टे होगा गए। ऑफ रोड तो बहुत अच्छा है भाई, इधर बहुत डेंजरस भी है नेपाल का ऑफ रोड, आप लोगों का पता होगा। इधर उठकर मारना पड़ेगा मुझे थोड़ा, मैं अभी तक आया नहीं इधर। ओ भाई ब्रेक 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 मारो भाई, ब्रेक नहीं मारेगा तो मैं आज बहुत डेंजरस चलाऊंगा ना भाई, आप लोगों का अच्छा लगेगा सच में भाई। देखो भाई ऐसे व्हीली मारता है ना भाई, बाइक बाइक भाई बाइक इतनी गंदी होगी ना, आप लोगों का पता ही नहीं होगा भाई सच में। इधर भाई बहुत बहुत डेंजर जगह है ना, इसलिए इधर से भाई उधर रास्ते पे जाना मिल गया तो भाई बहुत अच्छा होगा भाई, सच में रास्ते होना पड़ेगा। मैं भाई बहुत बहुत अच्छी जगह पे जाऊंगा घूमने के लिए, है ना। आप लोगों का दिखाऊंगा नेपाल का व्यू कैसा है। अभी तो उधर आया नहीं है ना, इसलिए भाई ये दोनों रास्ता है, किधर जाऊंगा भाई, इधर ही जाऊंगा ना, मुझे तो नहीं मालूम है ना। मैं तो अभी तो फर्स्ट टाइम आया हूँ और उधर गांव में इधर रास्ता है, मैं तो भाई इधर ही सुन चुका हूँ। आए इधर रास्ता होना पड़ेगा। इधर भी इधर से इधर कहाँ जाता है मुझे नहीं मालूम सच में यार। ये रास्ता बहुत खतरनाक होगा शायद, जितना खतरनाक होगा ना उतनी मज़ा आता है भाई नेपाल में जगह पे, है ना, घूमने के लिए। रास्ते भी नहीं है ना, रास्ते नहीं मिल रहा है सच में यार, रास्ते नहीं है यार। किधर जाऊंगा भाई अब घूम के भी किधर जाऊंगा ना, इधर भाई रास्ते नहीं है बोला तो ख़त्म हो चुका ना। तो मैंने इधर माँ को पूछा है ना रास्ता है कि नहीं है, वो बोल रहा है ओ भाई बहुत स्लिप मार चुका है साला उधर। इतना से भाई मेरा पेट दर्द हो रहा है भाई। इधर देखो छाला लुटका दिया साला ने। इतना सा भाई, लेकिन मेरे लड़ने की चांस तो बहुत कम है, बहुत कम। 100 में है ना भाई 1% होगा लड़ने की चांस भाई, 1% है ना, 100 में 1% होगा भाई लड़ने का चांस। इधर दोनों रास्ता है भाई, किधर चुनूं, इधर शायद इधर ही होगा भाई। भाई लोग का रिएक्शन
भाई लोगों का रिएक्शन देखो भाई, पब्लिक लोगों का रिएक्शन है ना भाई बहुत अच्छा होगा भाई। इधर है ना लड़ने के चांसेस बहुत कम है के भाई, लड़ने के चांसेस। इधर भाई एक मिस फायर करता हूँ ना भाई, आप लोग सुन सकता है। सुन सकता है ना भाई आप लोग मिस फायर कैसा होता है। मिस फायर तो भाई बहुत अच्छा है भाई। वो भाई स्लो करो भाई, इधर बहुत बहुत सी गंदी जगह है। इधर तो साला सोएगा तो मर जाएगा। इधर रास्ता किधर है? इधर रास्ता है, इधर रास्ता है? रास्ता ही नहीं है ना भाई, मैं जाऊंगा भाई। क्या है इसके अंदर? कुछ नहीं है ना, एक मिस फायर करता हूँ भाई। भाई देखो भाई, सुनने के लिए सारा चढ़ा उठ चुका है। इधर पंछी उड़ रहा है, सो ज़्यादा मिस फायर नहीं कर रहा है मुझे, है ना भाई, क्योंकि मेरा फ्यूल ख़त्म हो गया है ना। मुझे बहुत गंदी, बहुत टेंशन होगी भाई, लेकिन थोड़ा तानना पड़ेगा बाइक इसको। ऐसे करके तुम जैसे आया था तुम वैसे फर्क ही जाओ। ये साला क्या आया इधर है? साला ये क्या है ये? साला ये बाइक है ना भाई, मैं साला सच में यार भोग के लेके जाता हूँ ना। साला इधर भाई बहन देख रहा है, इधर भाई लोग देख रहा है। हेलो भाई लोग, कैसा है आप लोग? अच्छे है? एक मिसफायर कर दूं, एक आग निकाल दूं इधर इधर से, सच में? देखा आग पटक रहा है। हम नेपाली नहीं समझते हैं ना, इंडियन इंडियन। एक बार फील करो ने। एक बार देख चुका है, देखा है, बहुत अच्छा है ना। हाँ यूट्यूब पे जाकर सर्च करो, चिमसे ब्लॉग सर्च करो, मिल जाएगा। बाय बाय, मैं जा रहा हूँ अब, उधर बहुत जगह पे घूमने हैं। हाँ बाय बाय। इधर मैं नेपाली नहीं बोला तो वो इधर के है ना, इधर का साथ है ना, बच्चा भी नेपाली और हिंदी बहुत अच्छा बोलता है ना, क्योंकि नेपाल का बहुत अच्छा है। स्लो भाई स्लो, मैं इधर से भाई ऊपर जाना है मुझे, ये नीचे नहीं, ये ऊपर जाना है ना मुझे। ऊपर का शायद बहुत अच्छा होगा जगह, लेकिन मुझे नहीं मालूम है ना। इतना सा भाई, इतना सा तो भाई उड़ जाता है वो। बहुत मजा आ रहा है भाई सच में यार। आज की राइड है ना मेरा भाई, बहुत अच्छा राइड था आज का। आज का राइड है ना भाई मेरा, बहुत अच्छा राइड है, लेकिन गिरना नहीं चाहिए मुझे, है ना। बाइक मेरा फ्यूल ख़त्म नहीं होना चाहिए ना, इसलिए भाई सच में फ्यूल ख़त्म हो गया है ना भाई। इतना दुख, इतना टेंशन कभी नहीं होता ज़िंदगी में, है ना। फ्यूल मैंने डालने के लिए डाले तो मैंने नहीं डाला है ना, इसलिए फ्यूल ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। आज फ्यूल ज़्यादा खाया गया तो बहुत टेंशन मिलता है मुझे। मैं भाई है ना, मैं अकेला बंदा राइड कर रहा आज, आप लोगों का पता होगा।
ऑफ रोड है ना, नेपाल का ऑफ रोड है भाई, बहुत मज़ा आता है। आप लोगों को अगर पता होगा वो है ना, वो पब्लिक का रिएक्शन, साला कौन आ गया इधर हमारा गांव में हल्ला मचा के, साला एक बार देखना चाहिए उसका बोलकर, साला सब लोग मुझे देख रहा है, क्यों देख रहा है मुझे, क्यों देख रहा है भाई मुझे आज? लेकिन देखना नहीं चाहिए ना, देखना नहीं पड़ेगा ना, इसलिए इतना गंदी चला रहा हूँ भाई बाइक में। सच में मेरा हिंदी कैसा भी होगा आप लोग सुनना पड़ेगा, है ना। आप लोगों का ना मैं आज दिखाऊंगा भाई। स्लो करो भाई, स्लो करो, इधर टर्निंग में है ना, घूमना नहीं चाहिए भाई। गिर गया देखो भाई, सर तो मैं भाई एक हाथ से उठा सकता हूँ भाई इसको तो। अरे ये इतना गिर गया ना साला, इसको एक हाथ से, कोई तो नहीं देख रहा है, नहीं तो भाई विजेट होगा भाई। ऐसे गिर गया ना नीचे, इसको एक हाथ से उठा रहे साला भेड़ुआ। हमारा तेल लीक हो रहा है, कोई बात नहीं है ना, हम उठा सकता है ना बाइक, इसलिए मैं किधर से आया आप लोगों को दिखाऊंगा भाई। रुको थोड़ा, भाई मैं इधर उधर नीचे से आया हूँ ना भाई, तो घूम के मैं आया हूँ। और आप लोग देख सकता है मैं इधर का लौंडा हूँ, है। मैं ब्लॉग करता हूँ आज इंडियन में, वो भी नेपाली होकर मैं नेपाल के फ्लैग भी लेके आ रहा था मैं, क्योंकि मैं जहाँ भी जाऊँगा इस साथ में मेरा ये होगा ना, इसलिए मैं जहाँ भी जाऊँगा साथ में लेके आऊँगा, आप लोगों को दिक्कत नहीं है। और मेरा बाइक देख सकते हैं भाई, ऐसा है। इसको भाई बवाल मॉडिफाई करने की मन कर रहा है, लेकिन क्या करें, नेपाल का वो है ना, वो पुलिस लोग नहीं देता है, नेपाल का नहीं देता है ना, इसलिए कोई बात नहीं। थोड़ा रेस्ट करता हूँ अभी। इधर मैं जाने के लिए तो उधर जा रहा था, रास्ता मुझे नहीं मालूम है भाई लोग, रास्ता मुझे नहीं मालूम है, मैं कहाँ जाऊँगा और कैसे जगह पे जाऊँगा, आप लोगों का कुछ भी नहीं मालूम है ना, आप लोगों का कुछ भी नहीं मालूम है। मैं जाऊँगा और आप लोगों का पता होगा। हाँ भाई सच में, अरे भाई मैं साला कहाँ आप आ चुका है भाई यार, सच मैं भाई इधर से मोड़ता हूँ बाइक आने के लिए, मैं इसके नीचे है भाई, मैं ऊपर आ गया है ना, सॉरी आप लोगों का टाइम मैंने फिर मैं आका आप लोगों का है ना, मैं उल्टी रास्ते पे आ चुका है भाई, मुझे थोड़ा नीचे जाना पड़ेगा अभी, तो रास्ते होगा शायद। ये ना, ये मेरा ड्रीम्स है भाई। ओ भाई बाइक इधर से भाई नहीं जा रहा था, जाऊँगा भाई, रास्ते होना चाहिए, लेकिन कोई बात नहीं भाई, इधर तो भाई नहीं आऊँगा भाई, पास रास्ते नहीं है भाई। इधर का लोग है ना मुझे मारेगा भाई, सच में रास्ते नहीं है इधर, लेकिन कोई बात नहीं भाई, मुझे बैक जाना पड़ेगा, सुनतला भी नहीं है, आप लोग देख सकता है कार इधर है ना, इसलिए मुझे भाई बैक करना पड़ेगा। मैं बाइक भाई नीचे आ गया, बाइक सच में गाड़ गएगा भाई। अरे दोगे तो सब लोग लेंगे, बंद करो ये सब नाटक, कुछ लाइफ में। भाई बाइक घूर रहा है अभी भी, देखो कैसे करूँगा बैक इसको भाई, इधर नीचे जाके फड़काना पड़ेगा इसको भाई, मारेगा ये लोग, आवाज़ सुनेगा तो मारेगा मुझे, क्योंकि मेरा बाइक बहुत तेज है ना, इसलिए भागो भाई भागो, भाग जाओ भाई भाग जाओ, मारेगा वो लोग भाई, सच में मारेगा भाई, हमने उसका बारी है ना बहुत ख़त्म कर दिया। अभी भाई इधर आ चुका है फिलहाल, है ना, मैं अब इधर से ये रास्ते जा रहा था, ये रास्ते जाऊँगा
और रास्ते मिला है, रास्ते है या नहीं है मुझे नहीं मालूम, शायद होना पड़ेगा रास्ता पे इधर। ये नीचे का रास्ता है, मैं आज ऊपर के रास्ते आ रहा हूँ। चलो देखते हैं रास्ते मिलता है नहीं मिलता है। गाइस आप लोगों का रास्ते शायद होगा। इधर बाइक भी घूम रहा है। ओ भाई कितना डेंजरस है ना रास्ते, इधर से ऐसे ऐसे रास्ते बहुत अच्छा लगता है ना फिलहाल मुझे तो। और है इधर रास्ता, रास्ता है भाई इधर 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 तो भाई नहीं है भाई, इधर तो नहीं है भाई, इधर तो नहीं है भाई, मार देगा अभी। बहुत बहुत जगह है उधर, बहुत डेंजरस है इधर। शायद भाई मिलेगा या नहीं मिले मुझे नहीं मालूम है ना। रास्ते भाई, रास्ते होना चाहिए भाई, रास्ते होना चाहिए भाई, भाई रास्ते होना चाहिए भाई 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 भाई। इधर तो भाई शायद शायद भाई इधर शायद होना चाहिए भाई, इधर रास्ते होना चाहिए भाई, बाइक पे भाई रास्ते होना चाहिए हमारा, रास्ते इधर होना चाहिए। रास्ते भाई प्लीज़ भाई प्लीज़, रास्ते होना चाहिए भाई हमको भाई, रास्ते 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 रास्ते। ओ भाई वही रास्ता है, रास्ता है। हाँ भाई इतना मिल गया ना हमको, सुकून आ गया भाई सच में ना भाई। रास्ते होना चाहिए था बोल रहा था, लेकिन रास्ते है इधर। आप लोगों का मैं क्या बोलूँगा ना, मेरा ये ब्लॉग है ना, आप लोगों को कैसा लगता है पहले तो वो बोलना, प्लीज़ कमेंट करना है ना। इंडियन भाई लोग आप लोग देख रहा है तो प्लीज़ भाई कमेंट करना। नेपाल का आदमी भी देख रहा है ना, वो भी कमेंट करना हमारा ब्लॉग कैसा लगा है आज का ये ब्लॉग, क्योंकि आज का यूनिक ब्लॉग है ना, इसलिए भाई मैं इसका सही चलाऊँगा भाई सच में भाई। भाई इतना सा रास्ता है भाई हमारा लिए पीच है भाई सच में भाई, भाई ये और बहुत अच्छा है भाई, क्या बोल रहा है, बहुत अच्छा है। हमारा इतना रास्ता मिल गया ना, हम तो भाई सच में भाई जाऊंगा भाई फिर भाई। इतना सा बड़ा रास्ता है यार, कौन बनाता है, बहुत अच्छा है यार। ओ भाई ब्रेक भी माँ का भोसड़ा। ओ भाई कौन बनाए, रास्ता बहुत अच्छा है यार हमारा तो है ना, हम जा रहा है भाई इस रास्ते पे। ओ भाई बहुत सा बड़ा पत्थर रखा है ना। ओ भाई ब्रेक फेल गया है ना भाई, इसके नीचे जाकर मर जाएगा साला, मुंडी ऐसे हो जाएगा भाई। लेकिन बहुत मज़ा आया है ना आप लोगों का। अबे इधर भी है भाई, इधर भी है इधर भी है भाई, इधर भी भाई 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 ब्रेक भाई, इधर भी बहुत अच्छा है यार, कौन बनाए, बहुत अच्छा है। हमें तो भाई मज़ा ही मज़ा। अभी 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 आज मैं जा रहा हूँ ऐसे ऐसे जगह पर। ओ भाई गिरने की आदत नहीं है भाई हमें, क्यों सच में भाई गिरने की आदत ही नहीं है ना हमको, क्यों मालूम नहीं है। साला जिन दिन गिर जाएगा साला उस दिन पैर साला 2 टुकड़ा हो गया तो हमें भाई कोई बात नहीं है भाई, हम जाके पेट पे लेटूंगा भाई, है ना। मुझे हिंदी ज़्यादा नहीं बोलने आती, लेकिन आप लोग समझो प्लीज़, मुझे गालियाँ मत दो मेरा है ना, मुझे गालियाँ मत करो भाई लोग। देख सकता है भाई धारिंग कैसा है इधर, धारिंग का व्यू, एक फ़ोटो तो लेना पड़ेगा भाई इसको। सो मैं भाई फाइनली मैं आ चुका हूँ अभी हमारा, आप अपने जगह पे आ चुका हूँ। खाना साना खा के मैं जाऊंगा। इधर का है ना, इधर का पुलिस मुझे दिक्कत तो नहीं करना चाहिए, दिक्कत करेगा तो साला भागने की बहुत टैलेंट है मेरा पास। मेरा ब्लॉग आप लोगों का कैसा लगता है भाई लोग, सुन सकता है ना आप लोग।
सो मैं फ़िलहाल तो मैं है ना अपनी जगह पे आ चुका हूँ और मेरा ब्लॉग ऐसे हो गया। और मैं घूमने के लिए ना मैं अच्छे अच्छे जगह पे मैं जा चुका था, लेकिन इसका कमाल देख सकते हैं आप और कैसा हो गया हमारा ब्लॉग। सो इतना ही। मैंने ज़्यादा अच्छी हिंदी तो नहीं बोला होगा आज, पता है, क्योंकि आज फर्स्ट टाइम मैंने ब्लॉग किया है हिंदी से। आप लोग को अच्छा लगेगा तो कमेंट करना, नहीं लगेगा तो फिर भी कमेंट करना। मैं इससे भी ज़्यादा अच्छे करने की कोशिश करता हूँ। सो इतना ही होगा। सो आप लोग इंजॉय कर सकते हैं। सो इतने हो के मैं आज जाऊँगा। सो बाय बाय गाइस, आप लोगों का धन्यवाद वीडियो लास्ट समय देखने के लिए।